क्या आपको पता है कि हमारे जॉइंट में साउंड क्यों आता है? जब भी हम अपने घुटने को मोड़ते हैं तो उसमें एक कट से आवाज़ आती है। वो क्यों? हाथ की उंगलियों को खींचने से उसमें आवाज़ क्यों आती है? तो आज मैं आपको बताता हूँ। से साउंड आना हमेशा एक प्रॉब्लम को इंडिकेशन नहीं करता है। अगर वो पेनलेस है, अगर उसमें आवाज़ के साथ कोई पेन नहीं है तो वो प्रॉब्लम नहीं है। एक्चुअली हमारे जॉइंट्स में लिक्विड्स होते हैं और वो लिक्विड्स काफ़ी थिक होते हैं। जब भी वो रिलैक्स पोजीशन में रहते हैं तो उसमें गैस के बबल्स बन जाते हैं, जिसको बोलते हैं गैस बबल्स। जब भी हम जॉइंट्स को खींचते हैं या मोड़ते हैं तो वो गैस बबल्स फूट जाते हैं, जिसको कैविटेशन बोला जाता है। ये गैस बबल्स की फूटने की आवाज़ ही जॉइंट का क्रैकिंग साउंड होता है। तो अब जब भी जॉइंट से आवाज़ आए तो डरे नहीं। अगर ये पेनलेस है तो बिल्कुल रिलैक्स रहे। जानकारी को लोगों से शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चले कि जॉइंट में आवाज़ क्यों होती है।